अंततः वह निर्धारित समय से लेट गया। कितना आरामदायक यह स्थान है। हंसा, अरे थोड़ा हटो, तुम पूरी तरह से रास्ता रोक रहे हो। मेरी मांसपेशियां पूरे दिन तनाव में रही हैं। क्या मैं थोड़ा आराम नहीं कर सकता? क्या तुम लड़ाई की तलाश में हो? मैं आपसे जीत नहीं सकता, नीचे वाले से जगह बनाने कहूँगा। हाँ, मैं धक्का दे रहा हूँ, बढ़िया है। तुम दोनों लड़ाई क्यों कर रहे हो? सीधे मेरे ऊपर। इसे बाहर ले जाओ। ओह, चुप हो जाओ। यार, ये वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी सच में बहुत ज्यादा है। हर रात खर्राटे लेना कितना गुस्सादायक।